गल्फ आर्किटेक्चर कंपनी, प्रोफेशनल स्टाफ जो करे आपके पैसों की बचत। आपके लिए एक बेहतरीन ऑफर। अब घर बैठे एक फोन कॉल पर टेक्निकल टीम और तरबियत याफ्ता स्टाफ की ज़ेरे निगरानी अपने घर, ऑफिस तमाम इलेक्ट्रिकल से रिलेटेड मसाइल का हल करवाएं। स्प्लिट एसी, सेंट्रल एसी, फ्लोर स्टैंडिंग एसी, फ्लोर स्टैंडिंग एसी डक्ट, टेप एसी, हायर, ग्री, ओरिएंट, मित्सुबिशी, एलजी, डोलेंस, पेल, चैंगहेंग रूबा, इन्वर्टर और नॉन इन्वर्टर एसी इंस्टॉलेशन, एसी गैस चार्जिंग, एसी सर्विस, मेंटेनेंस, एसी डिसमेंटलिंग, ट्रबल शूटिंग, रेफ्रिजरेटर रिपेयरिंग, gas charging, washing machine maintenance and all types of home appliances service available. New and old air conditioner inverter और non inverter दस्तयाब हैं। अपने AC, रेफ्रिजरेटर, वॉशिंग मशीन सेल करने के लिए अभी राब्ता करें, अभी कॉल मिलाएं और अपने मसाइल का हल पाएं। हमारा राब्ता नंबर 031843417113 030868245669।